हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे सैमसंग गैलेक्सी टैब ए की। देखते हैं इसमें क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है। बट उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल जुनैद बेलीम सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको आगे मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, ये है सैमसंग गैलेक्सी टैब ए का बॉक्स और बॉक्स पे कुछ की हाईलाइट्स दी गई है जहाँ पे बताया गया है इसमें आपको स्नैपड्रैगन 429 प्रोसेसर मिलता है, 5100 mAh की बैटरी मिलती है और 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलता है। सो गाइस, ये था बॉक्स पे दिया गया की हाईलाइट्स गैलेक्सी टैब ए का। देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या मिलता है। सो फ्रेंड्स, ओपन करते हैं बॉक्स को और देखते हैं सैमसंग ने टैब के साथ क्या क्या प्रोवाइड किया है हमें। बॉक्स ओपन करते हैं सबसे पहले हमें मिलता है सामने रखा हुआ सैमसंग गैलेक्सी टैब ए जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से रैप्ड है। और निकालते हैं टैब को बाहर, काफ़ी अच्छी तरीके से रैप्ड है। फिलहाल इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं इसके अलावा और क्या क्या कंटेंट हमें बॉक्स में देखने को मिलते हैं। तो सबसे ऊपर ये छोटा सा बॉक्स हमें मिलता है जिसके ऊपर सिम इजेक्टर टूल लगा है और इसके अंदर यूज़र गाइड है जो कि आपको टैब यूज़ करने में हेल्प करेगा। और वारंटी कार्ड मिलता है आपको जो कि इन केस फ्यूचर में अगर आपके टैब में कोई प्रॉब्लम होती है, कोई इशू आता है तो आप जाके सैमसंग की गैलरी में जाके क्लेम कर सकते हो। फिलहाल इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स में हमें और क्या एक्सेसरीज देखने को मिलती है। और गाइस, अब बात करें इसके चार्जिंग अडेप्टर की, तो जैसे कि आपको पता है सैमसंग के जो चार्जिंग अडेप्टर होते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं। और बात करें इसकी रेटिंग की तो सैमसंग ने आपको इसमें 12 वॉट का फास्ट चार्जिंग अडेप्टर प्रोवाइड किया है जो कि आपके टैब को काफ़ी तेज़ी से चार्ज कर देगा। अब इसको रखते हैं साइड में और बात करते हैं अदर कंटेंट की। गाइस, इसके अलावा आपको बॉक्स में मिलता है USB चार्जिंग केबल। सैमसंग के चार्जिंग केबल की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होती है। देखते हैं सैमसंग ने इस बार हमें टाइप सी प्रोवाइड किया है या नहीं। सो फ्रेंड्स, इसमें आपको टाइप सी केबल नहीं देखने को मिलता है। इसमें आपको नॉर्मल USB केबल मिलती है जो कि आपको 12 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग के साथ अच्छा परफॉर्मेंस ही देगी। सो फ्रेंड्स, अब आते हैं हम हमारे टैब पे। देखते हैं टैब में हमें क्या स्पेसिफिकेशन और फीचर देखने को मिलता है। सो जल्दी से अनरैप करते हैं टैब को और देखते हैं इसका डिज़ाइन और फिजिकल ओवरव्यू। सो ये है सैमसंग गैलेक्सी टैब ए का फर्स्ट लुक। और बात करें इसके फिजिकल ओवरव्यू की तो टॉप में सबसे पहले हमें मिलता है 3.5 mm का ऑडियो जैक। एंड फ्रेंड्स, इसके राइट साइड में आपको मिलता है पावर बटन एंड वॉल्यूम अप एंड डाउन कीज़। और फ्रेंड्स, इसके नीचे में आपको मिलता है चार्जिंग पोर्ट, माइक होल एंड स्पीकर ग्रिल्स जो कि काफ़ी प्रीमियम लुक दे रही है टैब को। और अब बात करें इसके राइट साइड की तो पूरा क्लीन है, बट यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलता है। एंड बैक में आपको टॉप राइट कॉर्नर में 8 मेगापिक्सल का कैमरा लगा हुआ दिखेगा एंड मिडल में आपको सैमसंग की ब्रांडिंग मिलेगी। सो फ्रेंड्स, जल्दी से स्टार्ट करते हैं टैब को और देखते हैं टैब के अंदर हमें क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं। और गाइस, आप देख सकते हैं इसमें हमें 8 इंच की 720p एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। और जैसा कि आपको पता है सैमसंग मोस्टली अपने डिवाइसेस में एमोलेड डिस्प्ले ही प्रोवाइड करता है। और सैमसंग के डिस्प्लेस काफ़ी क्लियर एंड क्रिस्प होते हैं जो कि आपको काफ़ी बेटर व्यूइंग एक्सपीरियंस देते हैं। एंड गाइस, पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसका डिस्प्ले यूज़ करने में काफ़ी स्मूथ एंड क्रिस्प है। एंड गाइस, अब बात करते हैं इसके सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर की। जाते हैं इसके सेटिंग में, देखते हैं कौन सा एंड्रॉयड वर्जन हमें मिलता है और कौन से UI पे वर्क करता है। सो ओपन करते हैं इसके सेटिंग, जाते हैं अबाउट फ़ोन्स में। तो यहाँ पे आपको मिलता है सैमसंग का लेटेस्ट One UI। गाइस, ये रन करता है सैमसंग के लेटेस्ट One UI पे। एंड बात करें एंड्रॉयड वर्जन की तो गाइस ये रन करता है एंड्रॉयड वर्जन 9 पे। और अब बात करें इसके स्टोरेज की तो इसमें आपको 2 GB की रैम एंड 32 GB स्टोरेज मिलती है। एंड गाइस, ये वाईफाई वेरिएंट है, इसमें आप सिम कार्ड नहीं डाल सकते, उसको आप वाईफाई से कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। एंड गाइस, ये टैब हैवी यूजर्स एंड हैवी गेमिंग के लिए बिल्कुल भी नहीं बना है। अब इसमें नॉर्मल यूजर्स एंड नॉर्मल गेमिंग मल्टीटास्किंग वगैरह कर सकते हो। लाइक आपको अपने बच्चे के स्टडी के लिए या फिर अपने नॉर्मल यूज़ के लिए लेना है तो आपके लिए बेस्ट टैब है। एंड आपको ये टैब हैवी यूजर्स एंड हैवी गेमिंग के लिए चाहिए, लाइक एडिटिंग एंड हैवी मल्टीटास्किंग, तो मैं ये टैब आपको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। एंड फ्रेंड्स, आप बात करते हैं इसके बैटरी की तो इसमें आपको 5100 mAh की बैटरी मिलती है जो कि काफ़ी लॉन्ग बैटरी बैकअप देती है आपको। ताकि आपको पता है सैमसंग की डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। उस टैब में हमें 720p की डिस्प्ले मिलती है। देखते हैं इसमें हमें कैसी क्वालिटी मिलती है। सो गाइस, इसका व्यूइंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। इसमें आप कोई भी कंटेंट देखेंगे तो आपको काफ़ी बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा क्योंकि सैमसंग ने इसमें हमें एमोलेड डिस्प्ले प्रोवाइड किया है। एंड गाइस, अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो ये आपको 10,000 रुपीज़ में मिलेगा। ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों ही जगह पे ये अवेलेबल है। अगर आपको ऑनलाइन परचेस करना है तो आप फ्लिपकार्ट और अमेजोन से ले सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई क्वेश्चन और कोई ओपिनियन है तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बता सकते हो। एंड आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको आगे मिलती रहे। So friends, thanks for watching. Have a good day.